दोस्तों मैं आज फिर हाजिर हूँ रिपेयरिंग इलेक्ट्रॉनिक चैनल पर। आप लोगों को सबका स्वागत है। दोस्तों देखिए यहाँ पर एक केटली रखा हुआ है, इलेक्ट्रिक केटली उसका मॉडल है ATM 108SS। उसका पावर वोल्टेज है 220 वोल्टेज और इसको हम रिपेयरिंग, उसका प्रॉब्लम यही है कि इसको पावर करंट नहीं आता है, चलता नहीं, और लाइट भी नहीं जलता है। अभी मैं इसको रिपेयर करूँगा। आप इस वीडियो में आप दिखाने वाला हूँ इसको रिपेयरिंग करके कैसे इसको रिपेयरिंग करते हैं। चलो दोस्तों मेरे साथ बने रहिए, वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और आप पहली बार मेरा चैनल पर आया हुआ है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, साथ साथ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाले जितना वीडियो मैं छोड़ूंगा सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले चेक करेंगे हम पावर में लगा के उसको वो ऑन होते कि नहीं होते। ऑन किया। अब इसका ऊपर का स्विच जो वो मैं ऑन करूँगा। ये देखिए दोस्तों नहीं आता है। अब उसका प्रॉब्लम क्या है, मैं चलो इसको स्विच फिर पे किया, नहीं आता है। अभी चलो मैं उसको खोल लेता हूँ। नीचे वाला जो पावर का ये वाला रहता है उसको मैं मल्टीमीटर से चेक करूँगा, उसमें कुछ प्रॉब्लम हो सकता है तो इसलिए नहीं आ रहा है। चलो चेक करते हैं। अभी इसको मैं निकाल देते हैं, उसको भी अलग कर देते। अभी इसको मैं निकाल के मैं चेक करेंगे केवल। मैं इसको अभी ऑन कर रहा हूँ। तो मैं इसको निकाल दिया। अभी देखते हैं इसमें कुछ टूटा फूटा हुआ है। ये यही पर मिल गया था। ये देखिए ये वो इसमें जल गया, इसके लिए और ऐसा हो रहा है। ये टूटा हुआ है, इसके लिए वो कारण नहीं आ रहा है। मैं इसको अभी मैं इसको जॉइन कर देता हूँ। जॉइन करेंगे तो मेरा वो जो बाबा नहीं रसो है वो सॉल्व हो जाएगा, इसलिए मैं इसको जॉइन कर देता हूँ। चलो थोड़ा काट के लंबा कर देता हूँ। अभी मैं इसको इलेक्ट्रिक से इसको इलेक्ट्रिक लगाता हूँ इस पर। लगा लिया मैंने। मेरा हो गया। चलो अभी मल्टीमीटर से हम चेक करते हैं। मल्टीमीटर यहाँ पे है, मैं इसको शॉर्ट पर लेके जाता हूँ। यहाँ पर शॉर्ट है, यहाँ पर शॉर्ट पर लेके आ गया। मल्टीमीटर को यहाँ पे रख देता हूँ। इसके बाद ये चेक करता हूँ।
चलो हम चेक टेट कैसे हुआ कि नहीं। अब इसको लगा दिया। तो अभी इसको चेक करते हैं। चलो अभी इसको चेक करते हैं। अभी मैं ऐसे चूस लिया, उसके बाद कट्टी का ऊपर जो होता है उसको चूस दिया, देखा उसके बाद चूस दिया। अभी लाइट आ गया, बॉन लाइट आ गया, डकटली हो गया। आज के लिए इतना ही है, अगले वीडियो में मिलते हैं।